आसम दोस्तों, वेलकम करना चाहूंगा मैं आज, और हमारे साथ में आज अमेजिंग गेस्ट हियर और वन ऑफ माय इंटरनेट ट्रैफिक गुरुकुल कम्युनिटी मेंबर पूजा लोया. सी इज लाइक टीचर ट्रेनर्स एंड सी इज टीचिंग लाइक जॉलीफोनिक प्लस हैंड राइटिंग इंप्रूवमेंट कोर्सेज अक्रॉस द इंडिया. और मैं आपको बताना चाहूंगा, सी इज लाइक मैनेजिंग होम, घर भी संभाल रही है, बिजनेस भी कर रही है एंड लोगों को हेल्प भी कर रही है. एंड द लास्ट nearby like she's joined maybe last year, right? Maybe last 8-9 month active, ek 6 month kaam kiya hoga, cross more than 3 lakh plus revenue in her coaching business. By matlab ghar sambhalte sambhalte ye kar rahi hai. Currently last month averaging nearby 1 lakhs, aur advertising ki baat karenge to nearby 4 to 5 matlab 4 se 5 guna revenue, matlab sab she is spending 25,000 maybe less than that one but making 1 lakh plus. Aur main aapko exactly discuss karne wala hu aaj is interview ke sath mein exactly how Pooja cracked the code, साथ साथ वो क्या कर रही है, क्या courses है, क्या marketing follow कर रहे हैं और आप उनके journey से क्या सीख सकते हैं. Doesn't matter आपको होने लगे, you are a coach, trainer, coach, consultant, housewife और कुछ आपके अंदर कुछ inspiration है कुछ करने का, तो ये interview 100% देखें. तो Pooja जी, with that said, मैं आपको welcome करना चाहूंगा to this internet traffic गुरुकुल breakthrough session. And yes, congratulations first of all, welcome to the community. थोड़ा हम जो थोड़ा बता दो मुझे और हमें, हमारे जो viewers है यहाँ पे जो देखने वाले, exactly आपका background क्या, आप कहाँ से है, क्या करती है, and थोड़ा backstory थोड़ा बता सकते हैं हमें exactly in couple of minutes. Yes, staring in your hand. First of all, thank you so much sir for inviting me for this Hall of Fame interview. And secondly, I am from Pune. I'm living in Pune from last 10 years and I am Jollyphonics teacher trainer and handwriting improvement teacher trainer. And roughly I'm working like initially before ads, I'm working into this field from last 3.5 years. Mm-hmm. And after starting the ads with you, after joining your program, it's been in last August, I have joined you. So from August till now, I have spent a total amount of, if I say approximately 50,000, and I have earned more than 3 lakhs, like karib 3,75,000 I have earned. But yeah, after spending only 50,000, I have earned 3,75,000 rupees. So I'm not doing anything like too much. I'm just following whatever guidelines you are giving me. I have tried to follow FDP challenge. Then after FDP challenge, I just put on the ads and I just follow your tips ki acha Pooja ab ye kar lo, ab tumne ye kar liya to ye kar lo, and wo follow karte aaj main yahan pahunch gayi hu. And I am associated with government institute, skill development and vocational training institute of India. So their motto and my motto is to develop India, skill India, develop India. Okay, so okay, okay, amazing. Okay, I think that's awesome. मुझे आपको एक सीधा एक क्वेश्चन पूछना है आपको, बिकॉज बिफोर एंड आफ्टर, लाइक आई एम टेलिंग यू, जो हमारे व्यूअर्स है यहाँ पे बहुत सारे महिलाएं भी होंगे, लेडीज भी होंगे, हाउस वाइफ्स भी होंगे, एजुकेटेड भी होंगे, हर किसी का सपना होता है कुछ ना कुछ करने का. ट्रेनिंग, कोचिंग, कंसल्टिंग ऐसी इंडस्ट्री की आपको फ्रीडम भी दे सकती है और फ्लेक्सिबिलिटी भी हो सकती है एंड आपका ज्ञान एक्सपीरियंस लेके दे सकते हैं या ऑलरेडी जो यू कैन ट्रांसफॉर्म. बट मैं थोड़ा सा पूछना चाहूंगा कि बिफोर मे बी 6 month journey before part of जब अभी हमें कम्युनिटी का नाम है इंटरनेट ट्रैफिक गुरुकुल, before आपके बिजनेस के अंदर क्या क्या चल रहा था, exactly what you were looking for in the market industry, and after after joining the community or since last 6 month, what has transformed you or what like exactly you can share that वो journey आप share कर सकती है. So sir, before joining this program, obviously because I had limited source, right? Limited people, limited audience, जिसको मेरे को पहुंचना था. लेकिन that was not working well, right? I was looking for more audience. I was looking for more leads, जिसको मैं reach करके उनको develop कर सकूँ, as I said earlier. Mm. So after joining your program, my reach increased. So earlier I was only talking with 40 people in a month. Now I'm talking with almost 40 into 30, kitna hota hai 1200-1300 people in a month. मतलब so, एक हजार प्लस लोगों को मंथली लीड्स आ रहे हैं आपको, जो पूरे 10 महीने में नहीं आते थे, अभी एक महीने में आ रहे हैं. करेक्ट, which is really important, right? So basically ज्यादा clients नहीं, ज्यादा footfall नहीं आ रहा था. I'm not live about footfall, basically inquiries नहीं आ रहे ज्यादा, organically काम चला था, लोगों को program पहुंच ही नहीं रहा था ना. I was not into the ads, like किसी भी तरीके का marketing मेरा नहीं चल रहा था. So after joining your program, I got the
insights ki how to do marketing, how your strategy, how to develop the strategies, what should be your targeted audience, what should be your creative contents, how you should make your videos, how should you make your images for the ads. I learned so many things from FDP Challenge. So yes, definitely Superb. This program Superb. Helped me a lot. I would recommend सबको ये प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहिए. यस यस. सो पूजा जी, ये तो आपने बताया कि बेसिकली यहाँ पे देखो व्यूवर्स, इनकेस आप डजेंट मैटर आप कौन से बिजनेस में आप ये वीडियो देख रहे हैं हमारे साथ में, तो बिजनेस की एक मतलब एक नीति कह सकते हैं या फिर बिजनेस की प्री रिक्वायरमेंट भी है, जब आपके पास प्रोडक्ट सर्विस आइडियाज और डजेंट मैटर आप ट्रेनर कोच है या कोई भी बिजनेस में है तो आपको ज्यादा चाहिए, ज्यादा इंक्वायरी, ज्यादा लीड डेली चाहिए, राइट? 24/7 कस्टमर आने चाहिए. एग्जैक्टली वो भी उन पूजा ने अडॉप्ट किया, चालू किया है. Now you are running ads yourself? Yes. खुद ही रन कर रहे हैं आप पूरा के पूरा ads? All on my own. उसके पहले कभी आपने कुछ? I have some friends of mine who are digital marketers and they are like, तुम कैसे कर रही हो Facebook ads, Instagram ads? How can you do this? You are trying to mention I'm doing one and this is something secret I'm not going to share with you. Yes. तो मुझे ऐसा लगता है कि हर एंटरप्रेन्योर को ये स्किल अडॉप्ट करना चाहिए भैया. हां जी सर, बहुत सारा पैसा बच जाता है बिकॉज़ डिजिटल मार्केटिंग में 5,000-7,000 वो लोग महीने का मांगते हैं, व्हिच आई एम सेविंग समहाउ. ना डेफिनेटली देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि हमारा भी एजेंसी की डिजिटल मार्केटिंग या ट्रेनर कोचेस कंसल्टेंट इज नॉट गुड, बट जब आप बिजनेस चालू करते हो तो किसी को 50,000-40,000 फीस देंगे या बिजनेस में लगाएंगे, फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, आप हैंडीकैप बन जाते हो कि यार ये लोग कर क्या रहे कर. अभी आई वाज टॉकिंग अबाउट दीना, वन ऑफ माय कॉलीग फ्रॉम डिफरेंट कम्युनिटी, बोले कि सडनली मेरा बिजनेस पीक पे था और समबडी लीव माय बिजनेस, मार्केटिंग छोड़ दिया और ऊपर से नीचे आ गया बिजनेस सीधा. तो ये भी होता रहता है, बट लेकिन समहाउ यू नीड टू हैव कंट्रोल एज वेल. तो पूजा, मैं आपको एक कुछ हमारे व्यूअर्स के लिए कुछ मैं आपको क्वेश्चन पूछना चाहूंगा. बेसिकली क्या क्या सिस्टम्स मिसिंग थे आपके बिजनेस के अंदर, अफर्ट फ्रॉम एडवर्टाइजिंग? आपने हम लोग सरफेस लेवल पर बता दिया हम लोग की एडवर्टाइजिंग नहीं चला, एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं, लेकिन क्या क्या सिस्टम मिसिंग था? थोड़ा डीप में जाएंगे हम थोड़ा कि क्या क्या मिसिंग था आपके बिजनेस के अंदर, मे बी ऑफर क्लैरिटी, अनक्लैरिटी, टारगेटिंग. आपने बहुत सारी चीजें मुझे बताई और हमने वन टू वन भी किया था एक बार. क्या क्या चीजें मिसिंग थी बिफोर यू स्टार्ट अप द कम्युनिटी एंड व्हाट यू इंप्लीमेंटेड, व्हाट हैज ट्रांसफॉर्म दैट वन? तो थोड़ा वो जानना चाहेंगे हम लोग. So I had lot of ideas in my mind. मुझे ये करना है, ये करना है, मुझे पता बहुत कुछ था, बट इम्प्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम आ रहा था कि शुरुआत कहाँ से करूँ, खत्म कहाँ पे करूँ. जैसे जब हमारा फर्स्ट कॉल हुआ था, वन टू वन कॉल, तो दैट टाइम आई वॉज सो कंफ्यूज कि ठीक है फेसबुक एड्स में रन कर रही हूँ, बट नाउ वॉट, अब लीड्स आ रहे हैं तो लीड्स मुझे हर बारी यू नो फेसबुक पे जाके वो CSV फाइल डाउनलोड करना पड़ता था, राइट? देन आई यूज्ड टू चेक 11 नंबर नाम के साथ, कभी कई कई बार मिस हो जाता था, तो दैट प्रॉब्लम आई वाज फेसिंग. देन आई केम टू यू एंड आई टोल्ड कि सर कुछ हो नहीं सकता क्या जहाँ से मुझे डायरेक्ट लीड्स आ जाए और मुझे ये नहीं करना. देन यू गेव मी वन ऐप, वन टूल यू गेव मी, आई स्टार्टेड, आई कनेक्टेड दैट ऐप विद द फेसबुक एंड आई एम यूजिंग इट. Now I again I want to improve the quality of that app. I want to automation, you know, automation करना है पूरा. हाँ, अभी मुझे थोड़ा और, क्योंकि वो थोड़ा सा manual हो गया अब, तो वो एक missing था. Connectivity with the Facebook was missing. Then अब मुझे directly Facebook पर जो उस app में आता है, कई बार लोग मुझे directly message कर रहे हैं. पहले मुझे लोग directly message या call नहीं करते थे. Now people have started calling me directly messaging. In spite of me doing the messages, they are so eager to superb, know. Superb, right? Superb, superb. वो हो रहा है. फिर system एक आ गया है कि अच्छा आप ये करें. जैसे आपने पहले मुझे बोला कि you know पहले आप calls करो, one to one call करके लोगों को समझाओ, फिर ये करो. फिर मैंने धीरे-धीरे वो start किया. जब मैंने वहाँ develop किया, you got the thing कि हाँ now I am prepared. तब आपने मुझे suggest किया कि now you go for webinars. फिर मैंने बोला अरे यार ये तो बेस्ट आइडिया है. देन आई आस्क यू फॉर द आइडियाज कि सर मैं कैसे जाऊँ वेबिनार पे, मैं क्या करूँ. देन यू गेव मी सर्टेन पॉइंटर्स फॉर हाउ टू क्रिएट, हाउ टू स्टार्ट विद योर वेबिनार्स. फिर मैंने वेबिनार स्टार्ट किया है. नाउ आई एम डूइंग वेबिनार्स एंड ऑलमोस्ट इन ऑल माई वेबिनार्स आई एम गेटिंग 40-50 पीपल. ठीक है, आपको पता है 200 लोग को अगर मैसेज किया तो ज्वाइन सिर्फ 40-50 ही करते हैं. तो मुझे आराम से 40-50 आ जाते हैं एवरी वेबिनार में. And yes, after webinar, they only call me that we want to buy your books. So these superb, are the superb, superb, superb. That was missing. Awesome, yes. awesome. Thank you, Pooja, for insight. मैं थोड़ा अभी जो व्यूअर्स है आपने, मैं थोड़ा इनके लिए सिंप्लीफाई कर दूंगा, समराइज कर दूंगा.
देखो कोई भी बिजनेस छोटा बड़ा ऐसा नहीं होता है, बिजनेस बोले तो सिस्टम, आगे बढ़ना है तो सिस्टम के साथ में जाना पड़ेगा, आप मैन्युअली सब कुछ नहीं रह सकते हैं। और यह जैसे अभी यहाँ पे पूजा जी ने बताया कि लाइक रनिंग एड इज इजी पार्ट, बट लीड आने के बाद, एंक्वायरी आने के बाद उसको सिस्टमेटिकली CRM में जाने चाहिए, उसको आपका कम्युनिकेशन जाना चाहिए, ऑर्गेनाइज वे में होना चाहिए, उसके बाद में यू हैव टू गो इन अ सीक्वेंस। जब भी आप देखते हो मेरा वेबिनार 300-400-500 लोग होते हैं, फॉर एग्जाम्पल वी ट्राई टू मॉडल एलिफेंट डायरेक्टली, बट जब आपके पास आइडियाज, अब जब यू स्टार्ट बेसिकली आपके पास छोटा बिजनेस है तो यू कैन स्टार्ट विद अ स्मॉल थिंग, राइट, कनेक्टिंग विद पीपल, फोन पे बात करना या वन टू वन करना, इट्स एब्सोल्युटली फाइन अंडरस्टैंडिंग। तो बेसिकली गोइंग सिक्वेंशियली इम्प्लीमेंटेशन, यहाँ पे एक चीज बताया उन्होंने, और क्लियरिटी नहीं रहेगा तो आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, इसीलिए आपको कोई ना कोई मास्टर होना चाहिए जो आपको गाइड करे। सेकेंड थिंग सिस्टम होना चाहिए, फॉलो अप सिस्टम, CRM, इन्होंने जो टूल की बात कर रही थी, प्रीवियर बोल के एक टूल है, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, कहीं भी फ्री में एंजॉय कर लो, अच्छा टूल है, गुड टू गेट स्टार्टेड। प्रीवियर कनेक्ट करने के बाद सीधे फेसबुक से, इंस्टाग्राम से लीड उसमें आते हैं, तो आप व्हाट्सएप व्हाट्सअप कर सकते हैं उनको। एंड थर्ड थिंग देन सेल्स एंड कन्वर्जन, जो थर्ड पार्ट बात कर रहे थे पूजा, सेल्स एंड कन्वर्जन इज रियली इंपॉर्टेंट, आई थिंक दैट इज रियली इंपॉर्टेंट। बेसिकली रनिंग एड ऑन फेसबुक, गेटिंग इनटू CRM, देन वन टू वन करने के बाद आफ्टर सम टाइम यू स्टार्टेड वेबिनार एंड डूइंग, now you started full phase, maybe 50,000-1,00,000 rupees. I'm into this business now. एक चीज बोलना चाहूंगी सर, जैसे knowledge मुझे भी था, और आप ग्रोम पे जाओगे आपको दुनिया भर का knowledge मिलेगा, marketing कैसे करना है, Facebook ads कैसे, XYZ, मैंने वो सब try किया, ठीक है, खुद से, but then at last I realized कि नहीं, मास्टर इज मास्टर, कोच इज कोच, आपको ठीक है इनसाइट्स मिलेंगे, थोड़ा सा नॉलेज मिलेगा, बट नॉलेज होने के साथ साथ नॉलेज को इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं ये फेसबुक, ये आपको क्रोम नहीं बता सकता है। नॉलेज क्रोम देता है, लेकिन इम्प्लीमेंट करने की जो टेक्निक्स है ये कौन देता है, ये मास्टर देता है, ये टीचर देता है। कि बहुत नॉलेज है क्रोम पर, कहीं पर भी, आप इंस्टाग्राम पे भी बहुत लोग बहुत नॉलेज दे रहे हैं, फेसबुक पे नॉलेज दे रहे हैं, लेकिन नॉलेज दे रहे, इम्प्लीमेंटेशन स्किल कौन देगा? आपको वहां जाना होता है जो इम्प्लीमेंटेशन स्किल दे, धक्का चाहिए, गाइडेंस चाहिए, राइट, गाइडेंस इज नीडेड। कहीं आप अटक जाते हैं तो कौन सॉल्व करेगा? तो यू आर द पर्सन। जब भी मैं कहीं अटक जाती हूँ, सर फेसबुक एड्स बंद हो गए, व्हाट टू डू? अच्छा पूजा, शायद तुम्हारा पैसा खत्म हो गया होगा, चेक की बिल, अरे ये सर मेरे फंड्स खत्म हो गए थे, एक बार ये भी हुआ था। एंड आई रिमेम्बर संजीव, जिनका नवयुग है, हाँ, संदीप कुमार हमारे, हाँ, मेंबर, अपलोड मेंबर मुझे हेल्प किया था, एक दो बार और भी कोई लोग है जिन्होंने मुझे, बहुत सारे मेंबर्स, कम्युनिटी मेंबर्स, पेमेंट ही नहीं हो रहा था सर, ऑनलाइन पेमेंट ही नहीं हो रहा था, तो मुझे जीपे करना था, तो वन पर्सन गाइडेड मी कि अच्छा पूजा ऐसे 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 जाओ, क्रोम पे जाओ, ये सेटिंग करो, ये चेंज करो, ये ऐड करो, वो करने के बाद देन आई स्टार्टेड हेल्पिंग द अदर पीपल, जब And I just helped them. Power of community. यार एक दूसरे को help करना बहुत जरूरी है। Now, if I talk about like एक चीज पूछना चाहता हूँ यहाँ पे, हम तो business की बात कर रहे हैं, मिट्टी मिट्टी, अच्छा सब कुछ बढ़िया बढ़िया है, लेकिन when I talk about पूजा कि ये सब कर क्यों रही है, आपका mission क्या है, आप करते क्यों है, मतलब why do you do this mission, why you are doing what you are doing and what is your purpose? Sir, if you have wonderful mind. You have two legs, two eyes, two hands, right? Why do you want to be dependent on somebody? जब आप independent हो सकते, in fact इतना independent हो जाओ कि आप लोगों को लेके चलो, right? I want to serve people. बहुत सारे लोग हैं इंडिया में, you know, कि they are struggling for money. Basic necessities, sir. Basic necessities पूरी नहीं होती है. तो ऐसे में अगर एक लेडी अगर 8-10 हज़ार भी वो कमा पाती है विद द हेल्प ऑफ दिस ग्रुप, जो भी मैं छोटा सा प्रोग्राम करती हूँ, क्योंकि मेरा कोर्स 10-15 दिन में खत्म हो जाए, तो लेडीज अपने बच्चों को एटलीस्ट पढ़ा के उतना पैसा बचा लेती है, फिर वो लेडीज जो अपने बच्चे को पढ़ाती है उनके पास दूसरे लोग आते कि अरे आई सीन लॉट ऑफ प्रोग्रेस इन योर चाइल्ड, तो तुमने कोई कोचिंग लगाई क्या? देन शी सेज नहीं, मैंने खुद कोचिंग की है और मैं अब खुद पढ़ा रही हूँ, तो लोग उसको अप्रोच कर रहे हैं। एक लेडी है सर सांगली की, पुणे के पास, शी इज अ होममेकर, सांगली में कोई फोनिक्स की क्लासेस नहीं है, पर उसको चाहिए था कि उसका बच्चा रीडिंग करना सीखे, सो शी जॉइंड द क्लास इन अक्टूबर विद मी, और दैट वाज द ओनली बैच आई टुक, क्योंकि उसने रिक्वेस्ट किया था एंड आई फेल्ट जेन्यून है लीड एंड आई शुड गो अहेड, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मैं उसको दे रही थी क्लास, सो मैंने उसको क्लासेस दी और विद इन 20-25 डेज उसके बच्चे में इम्प्रूवमेंट दिखे, तो पहले ही मंथ में उसको 2 एडमिशन मिल गए, और 2 एडमिशन के बाद विद इन 15-20 डेज उसके 2 एडमिशन 10 एडमिशन में कन्वर्ट हो गए।
सुपर, तो उसका मुझे कॉल आया, मैम मैंने 60,000 रुपए कमा लिए ऑसम, 5 महीने ग्रेट ग्रेट में, ग्रेट ग्रेट, तो मुझे अब आगे जाना है, अब मुझे ऐसे ऐसे पढ़ाना है, ऐसे ऐसे मेरे पास लीड आई है, ऐसे ऐसे इंक्वायरीज आई, मैं क्या करूँ। देन आई गॉट लाइक उसको कॉल पे लेके मैंने उसके साथ डिस्कस किया। सो जब आपकी वजह से कोई ऐसा इंसान जिसकी कोई जिसको लग रहा था मैं होम मेकर हूं, मैं कुछ ही नहीं कर सकती, जब वो कुछ करता है ना, यू गेट सो मोटिवेटेड, यू आर लाइक यार और पढ़ाते हैं और करते हैं, लेट्स डेवलप, यू नो, पीपल को डेवलप करते हैं, लेट्स मेक आर इंडिया मोर स्किल। सो माय गोल सुपर सुपर, इज कि मैं तो ग्रो करना ही चाहती हूँ, नो डाउट, बिकॉज आई एम एम्बिशियस, आई डोंट लाइक सिटिंग आइडल एट होम जस्ट कुकिंग फूड, कुकिंग फूड इज माय जॉब, बट अदर देन दैट इफ आई हैव टाइम व्हाई शुड आई वेस्ट माय टाइम, आई हैव सुपर सुपर, फैमिलीज, आई हैव टाइम, आई शुड इन्वेस्ट इट, व्हाई शुड आई वेस्ट टाइम, तो वेस्ट करने के लिए है ही नहीं, इट इज नॉट एट ऑल, कल ग्रेट, आपने अपने टाइम वेस्ट किया, कल आपको टाइम वेस्ट कर देगा, इट इज सो बेटर प्राउड कि ऑफ यू। आप इन्वेस्ट करो टाइम को। तो मैं ऐसे लोगों को डेवलप करना चाहती हूँ जो छोटी छोटी जगहों पर हैं और प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। सुपर सुपर सुपर। देखो दोस्तों, यहाँ पे जो पूजा ने जो कहा है ना, आप उनका बात सुन के भी आपको लग सकता है इस इज जेन्युइनली पैशनेट अबाउट व्हाट आवर ही डू इट सी डू इट। तो बेसिकली जो कुछ भी कर रहे हैं वो पैशन के साथ में कर रहे हैं, मिशन के साथ में कर रहे हैं, कोई धक्का मार के नहीं कर रहा है। एंड दैट इज रियली इंपॉर्टेंट एज अ एंटरप्रेन्योर, कोई चीज करे तो पैशनेट होना बहुत जरूरी है। लोगों को कुछ पर्पज भी होना चाहिए, इम्पैक्ट क्रिएट करना। एंड डेफिनेटली आपके पास इट्स नॉट अबाउट मनी ओनली, मनी कम बाय प्रोडक्ट्स। आप मुझे बताओ, आप ये यूट्यूब पे देख रहे हो कहीं पे, तो आप डजेंट मैटर मेल फीमेल, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, थोड़ा कॉमेंट बॉक्स में शेयर करो कि इनकेस आपका स्टार्टअप भी है और कर भी रहे हो नहीं कर रहे हो, तो आपको क्या लगता है कि कौन से एरिया में आप हेल्प कर रहे हो या करना चाहते हो, थोड़ा कमेंट बॉक्स में शेयर करो, मैं पर्सनली रिप्लाई करूंगा। बाकी सेलिंग बाद में आता है, मार्केटिंग बाद में आता है, पहले योर पैशन आइडियाज ये पहले आता है, अंडरस्टैंड। तो वो बहुत चीज जरूरी है। अभी मुझे थोड़ा सा मैं बात करूंगा, तो मार्केट में बहुत सारे प्रोग्राम्स है। ओके भाई, शेयर करो, कॉमेंट शेयर करो, डोंट फॉरगेट टू शेयर योर कॉमेंट बिलो। ओके हाँ, सो पूजा जी, मैं आपसे ये बात करना चाहता था नॉर्मली कि मार्केट में बहुत सारे ट्रेनर्स है, कोचेस है, कंसल्टेंट्स है, इंस्टीट्यूट है, यूडीमी पे है, सब बहुत सारा ट्रेनिंग पड़ा हुआ है। तो नाउ वी टॉक अबाउट इंटरनेट ट्रैफिक गुरुकुल, द स्ट्रक्चर है यहाँ का, जो हमारे लाइक सक्सेस रेसिपी है, कोर्सेस प्लस कोचिंग प्लस कंसल्टिंग प्लस कम्युनिटी। सो लाइक क्या डिफरेंस देखा आपने, यू ऑब्जर्व द कम्युनिटी, आप ज्यादा कॉल में रहते हो, व्हाट डू यू थिंक, हाउ हाउ इट इज डिफरेंट, हाउ डज दिस सिस्टम हेल्प यू डिफरेंटली एक्चुअली, और एटलीस्ट आपने ऑब्जर्व किया, थोड़ा हम वो बताना, मैं मतलब सुनना चाहूंगा आपसे। सो योर सिस्टम इज वेल स्ट्रक्चर्ड, वेल डिसिप्लिन्ड, ओके, प्लस व्हेनेवर आई पुट एनी क्वेश्चन इनटू एनी ग्रुप, सपोर्ट ग्रुप, जनरल ग्रुप, इंटरनेट गुरुकुल ग्रुप, एनी ग्रुप, व्हेन आई पुट अ क्वेश्चन, देर से मिलता है, कभी कभी बहुत स्पॉन्टेनियस रिप्लाई मिलता है, कभी देर से मिलता है, मगर रिप्लाई जरूर मिलता है। व्हेनेवर आई आस्क्ड यू फॉर हेल्प, यू आई नेवर हर्ड नो फ्रॉम यू। थोड़ा सा आप डिले कर सकते हैं ड्यू टू बिकॉज ऑफ योर बिजी शेड्यूल, बट ऐसा कभी नहीं हुआ कि अच्छा इग्नोर मार दिया। इग्नोरेंस इज समथिंग विच आई हैव ऑब्जर्व इन मेनी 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 इंस्टीट्यूट्स, यहाँ पे वो मैंने नहीं देखा, इग्नोरेंस इज नॉट प्योर, सो यस दिस इज समथिंग डिफरेंट। What is the different system another from that when we do masterminds and we do hot seats and I have क्या तो value? यहाँ सो मैंने जितने भी सेशन आपके अटेंड किए आज तक इतने, तो एक भी सेशन ऐसा नहीं हुआ जब मैं हॉट सीट पे नहीं आई। व्हेनेवर आई रेज माय हैंड, आई एम द पर्सन, जैसे ही आपने वो फॉर्म डालते थे आप चैट बॉक्स में कि आपका एक बर्निंग क्वेश्चन आप डालो, सो व्हेनेवर आई, जैसे ही वो फॉर्म आता था मेरा, आई वाज द फर्स्ट वन टू आंसर, तो जैसे ही मेरा आंसर आता था आप मुझे हॉट सीट पे लेते थे। सो वेरी स्पॉन्टेनियस यू आर इन योर अप्रोच। ओके ओके, तो आपको क्या लगता है, ऐसा मतलब लोगों को ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए तो कम्युनिटी भी चाहिए कि नहीं, सपोर्ट सिस्टम भी चाहिए कि नहीं? ऑफ कोर्स, विदाउट सपोर्ट सिस्टम कैसे होगा सर? सर अभी जैसे मैं बताऊं, टू बी वेरी फ्रैंक, माय पेरेंट्स, आई एम फ्रॉम अ वेरी ऑर्थोडॉक्स काइंड ऑफ अ फैमिली, मतलब बहुत ही नैरो माइंडेड फैमिली थी है मतलब मेरी। सो मेरे मम्मी तो ठीक है, फिर भी पापा इज लाइक, हम तेको खाने पीने को नहीं देते क्या, तुझे काम क्यों करना है, हम तेको कपड़े, तेरा क्या विश है जो वी आर नॉट। मैंने, इट्स नॉट अबाउट विश दैट यू आर नॉट फुलफिलिंग, इट्स अबाउट माई आइडेंटिटी, मेरे को हमेशा, आई डोंट वॉन्ट टू बी यू नो योर डॉटर, आई वॉन्ट यू टू बी माई पेरेंट्स, सो दैट इज अ डिफरेंस। मैंने कहा इट्स नॉट ऑलवेज अबाउट द मनी दैट यू आर गिविंग मी और यू आर नॉट गिविंग मी, आई वॉन्ट इंडिपेंडेंसी, आई वॉन्ट माई एंटिटी, आई वॉन्ट माई नेम, वो किधर से आएगा?
वो तो मुझे आपने दे दिया, मुझे उसको बरकरार रखना है. तो देन ही लाइक ओके क्वाइट, देन ही डिडंट सेड एनीथिंग. एंड आई नेवर आस्क कि मैं बिजनेस शुरू कर रही हूँ सर. मैंने कोरोना में घर पे बैठ के रजिस्ट्रेशन लिए, गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन, ISO रजिस्ट्रेशन. मेरे घर में किसी को कुछ ही नहीं पता था कि मैं क्या कर रही हूँ, कौन सा रजिस्ट्रेशन ले रही हूँ, का सारा घर बैठ के सब कुछ एवरीथिंग. एंड वन फाइन डे माय मदर केम टू नो कि मैंने हाँ तो बताया नहीं मैंने, तो उसमें क्या बताना है तुमको, क्या समझ में आने वाला है मैं क्या कर रही हूँ मैं. सो देन ही दे वर लाइक ओके दैट्स फाइन. एंड नाउ माय हस्बैंड विदाउट हिज सपोर्ट, अगर वो मुझे सपोर्ट नहीं करता ठीक है, जैसे अभी वो लेट आता, मैं 8 बजे इट्स माय ट्यूशन टाइम, क्लासेस टाइम, वहाँ उसके आने का टाइम, अगर वो मुझे बोले कि अरे मेरे आने के टाइम पे तुम क्लास ले रही हो, तुम नहीं ले सकती हो, तो मैं कैसे क्लास लूंगी. बिकॉज सपोर्ट ही सपोर्टिंग मी कि नो यू कैरी ऑन विथ योर क्लास, आई विल सी, मुझे मेरा जो भी चाय पानी करना है आई विल सी माई सेल्फ, आई विल सी यू, ही इज कोपिंग बिकॉज ऑफ हिज सपोर्ट आई एम हियर. अगर वो मुझे सपोर्ट नहीं करता तो मैं आज यहाँ नहीं होती. सिमिलरली सपोर्ट इन एवरी कम्युनिटी, इन एवरी स्टेज ऑफ लाइफ इज एसेंशियल. तो सुपर वैसे अगर सुपर मैं आपकी कम्युनिटी में हूँ, आप या आपकी टीम मुझे सपोर्ट नहीं करती, तो मैं आज हॉल ऑफ फेम में आपके साथ होती भी नहीं. ऑसम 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 ग्रेट। आई थिंक पूजा ये आपने सही कहा। एक्चुअली मैंने देखा इस चीज की घर वालों ने सपोर्ट करना चाहिए। डजेंट मैटर हस्बैंड वाइफ या वाइफ हस्बैंड, डजेंट मैटर। अंडरस्टैंड बिजनेस में बड़ा इम्पैक्ट करना है और लाइफ बेटर जीनी है, पर्पस भी फुलफिल करना है, तो सपोर्ट ये बहुत जरूरी है। इफ देयर इज समथिंग पैनिक इन द पर्सनल लाइफ, हम ये नहीं कर सकते। तो मैं बहुत गाइस, अब इफ समबडी इज डूइंग, मे बी आप किसी को सपोर्ट कर सकते हो, आप सपोर्ट करो तो भाई आपको कोई सपोर्ट करेगा, विच इज रियली इंपॉर्टेंट। तो ये बहुत जरूरी है। पूजा जी, आई थिंक आई गॉट रियली अमेजिंग इनसाइट। अभी थोड़ा सा मैं ये कहना चाहूँ कि व्हाट्स योर नेक्स्ट गोल? मे बी आई वुड लाइक टू एंटर इन द करोड़ क्लब चैंपियन, करोड़ क्लब अचीवर्स। I am not into because I just reached 3 lakhs गोल goal. I want to reach my 10 lakhs goal as soon as possible. And again, without your help, without your step-by-step planning, I won't be able to implement my strategy. क्योंकि दिमाग में चीजें बहुत सारी है, अच्छा मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, लेकिन करना कैसे है, इम्प्लीमेंटेशन दैट इज कहाँ है, डिफरेंट मैं पार्ट, नहीं हम वो करूँ. डिस्कस करेंगे। मैं आपको इंटरव्यू करना चाहूंगा करोड़ क्लब अचीवर्स में। आई वुड बी मैं लाइक बोलता हूँ टेक द गोल ऑफ नेक्स्ट 1 ईयर का एक गोल ले लो, कोई बात नहीं, इट्स नॉट अ बिग सर डील। नहीं, पहले मुझे 10 लाख के गोल पे जाना है विद इन 3 मंथ्स, मैं दैट इज माय वन गोल. ईयर की बात कर रहा हूँ, करोड़ क्लब इन 1 ईयर आई एम टॉकिंग तो सर अबाउट। वो भी बहुत जल्दी करेंगे, तो हाँ पहले 10 लाख के लिए आई हो वॉन्ट कि जाएगा, आप हो मुझे जाएगा, कोई कोई दोबारा बात कॉल नहीं, की कर वी कैन करिए डू। 10 लाख देखो के लिए. तीन, जिसको 1 लाख करना पता है वो 3 लाख पे लेके जा सकता है, और जिसको 3 लाख करना है वो 3 लाख पे लेके जा सकता है। वेरी नंबर्स आर वेरी, आई हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू दैट जर्नी, थैंक यू वेरी मच। सो डेफिनेटली आई एम गिविंग चैलेंज टू यू, ओके? मैं आपको चैलेंज दे रहा हूँ इसके लिए, आई एम गिविंग चैलेंज ऑन दिस, जितने भी व्यूअर दिख रहे हैं, मैं चैलेंज, नेक्स्ट कॉल विल बी द करोड़ अचीवर्स, ओके? करोड़ क्लब अचीवर्स, दैट इज आई एम टॉकिंग अबाउट। ओके इट्स नॉट अबाउट द करोड़ ऑन एनीथिंग, बट आई एम टेलिंग यू द बिगर हाउ मच बिग इम्पैक्ट यू कैन मेक, थाउजेंड्स आप लोगों का हेल्प कर सकते हैं। सेकेंड पार्ट मैं आपको पूछना चाहूंगा, हाउ जो हमारे व्यूअर्स है, क्या एग्जैक्टली आप क्या काम करते हैं, व्हाट यू आर डूइंग इट, तो क्या आपका व्हाट इज योर सोशल मीडिया हैंडल, इंस्टाग्राम हैंडल, चैनल्स, थोड़ा हम बता सकते हैं? आई विल बी गिविंग लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। कोई भी कुछ सीखना चाहता है, कनेक्ट करना चाहता है, लाइक जॉली फॉनिक, चेक द पूजाज वर्क, व्हाट एग्जैक्टली सी इज डूइंग एंड इज हर वेबिनार और सोशल मीडिया, नाउ यू कैन जस्ट टेल अस। So I don't have much of social media as of now. I only have a Facebook account and Instagram. Nothing else. No Twitter account, no LinkedIn account, no YouTube channel, nothing जो else. है वो Okay, बताओ, then Instagram. क्या इंस्टाग्राम हो, क्या आपका इंस्टाग्राम हैंडल? Okay, you want the link? You लिंक want? लिंक यू कैन Yeah. शेयर मी लेटर ऑन, आई विल बी शेयरिंग, जब लाइक Mutala.lohia4 है, ऐसा है. पूजा लोहिया फोर, तो व्हाट एवर इज देयर गाइज, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर करने वाला हूँ। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करूंगा, उनके जो वेबसाइट का लिंक है या डायरेक्ट व्हाट्सएप का कुछ कनेक्टेड नंबर है तो वो भी शेयर कर दूंगा। प्लीज फील फ्री टू कनेक्ट विथ हर, अंडरस्टैंड क्या बेनिफिट ले सकते हैं खुद के लिए और किसी के लिए, बिजनेस अपॉर्चुनिटी कुछ हो सकता है, गो लर्न एक्सप्लोर। प्लस नाउ सेकेंड पार्ट, आप भी आपके बिजनेस के अंदर हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ लीड या क्लाइंट्स पाना चाहते हो, इट्स नॉट अबाउट मार्केटिंग पार्ट बट टोटल ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हो, लोकल बिजनेस है, स्मॉल बिजनेस है, ई कॉमर्स है, ट्रेनिंग कोचिंग है, डजेंट मैटर, कोई वेलनेस कोच है, हेल्थनेस कोच है, डजेंट मैटर, द मैटर इज हियर कि आप ज्यादा कस्टमर तक पहुंचना चाहते हैं, बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, ऑटोमेट करना चाहते हैं। सो चेक आउट द अपकमिंग माई वेबिनार, मे बी देर विल बी लिंक बिलो टू माई अपकमिंग वेबिनार, यू कैन गो टू दत्तात्रेय.co/formula। प्लस
प्लस इनके साथ आपने वर्कशॉप अटेंड किया, टॉक टू माय टीम, स्टार्ट योर जर्नी एंड टेक मैसिव एक्शन, सुपर डुपर एक्शन. एंड बिफोर वी वाइंड अप, आई विल आस्क वन क्वेश्चन, व्हाट्स योर बिगेस्ट टेक, आपने क्या सीखा जब व्हाटएवर वी डिस्कस विद पूजा राइट नाउ फॉर दिस 30 मिनट्स, हैव यू मेड सम नोट्स. आई वुड रियली जेन्युइनली रिक्वेस्ट यू कि आप आपके कॉमेंट नीचे शेयर करें वीडियो के नीचे, या फिर आप कौन से टॉपिक पे वीडियो मतलब एक्सपेक्ट करते हैं, या क्या प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो, दैट आई कैन रिकॉर्ड द वीडियो फॉर यू एब्सोल्युटली. बिकॉज़ आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हिट द सब्सक्राइब बटन, हिट द बेल बटन, तो आपको सब कुछ बहुत सारा कम्युनिकेशन आता रहेगा. इफ यू गॉट सम इंस्पिरेशन, प्लीज शेयर विद योर लव्ड वंस, फ्रेंड्स, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. सो पूजा जी, थैंक्स फॉर द बीइंग ऑन दिस शो. कांग्रेचुलेशंस अगेन फॉर बिकमिंग लाइक सुपर हॉल ऑफ फेम अचीवर्स, लाइक विच इज रियली इंपॉर्टेंट. आई एम टेलिंग यू, लोगों को जिंदगी भर 1 लाख क्रॉस करना नहीं होता है. एक लाख, जिसको 1 लाख क्रॉस करना पता है वो 1 करोड़ इजिली करेगा. उसके लिए बधाई देना चाहूंगा. फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशन. एंड गाइज, इफ योर वाइफ अपना इंटरनेट ट्रैफिक गुरुकुल मेंबर है, टाइप गिव द हैशटैग बिलो इंटरनेट ट्रैफिक गुरुकुल, सो दैट मुझे पता चले कि आप अपने ही मेंबर्स है. And दोस्तों, signing off for today, Dattatulya Digital Growth Consultant. Thanks for the listening us. Stay tuned for updates. Jai Hind, Jai Maharashtra. Thank you very much. Thank you.